अगली खबर का रुख करते हैं। कफ सिरप से मौत का मामला, केंद्र सरकार ने इसको लेकर के सलाह जारी की है। 2 साल से कम उम्र के बच्चों को ना दे कफ सिरप। केंद्र सरकार की ओर से कहा गया है छोटे बच्चों के लिए देसी नुस्खे का इस्तेमाल करें। 2 साल से अधिक उम्र के बच्चों के लिए डॉक्टरों से सलाह लें। इसी के साथ दवा निर्माण कंपनियों पर भी केंद्र सरकार सख्त नजर आई है। निर्माण के दौरान कानून उल्लंघन पर कड़ी होगी कार्रवाई। कफ सिरप से अब तक 11 लोगों के बच्चों की जान जा चुकी है। पुलिस ने आरोपी डॉक्टर को गिरफ्तार किया है। दवा निर्माता कंपनी के खिलाफ भी एफआईआर दर्ज कर ली गई है। तो छोटे बच्चों के लिए देसी नुस्खे का इस्तेमाल करें। सरकार की ओर से कहा गया है 2 साल से अधिक उम्र के बच्चों के लिए डॉक्टरों से कफ सिरप पिलाने को लेकर के सलाह लें। दवा निर्माण कंपनी पर भी केंद्र सरकार सख्त नजर आई है। तो कफ सिरप से मौत पर केंद्र सरकार ने तमाम सलाहें जारी की है। उनकी ओर से तमाम सजेशंस यहां पर दिए गए हैं। 2 साल से कम उम्र के बच्चों को कफ सिरप ना दें। छोटे बच्चों के लिए देसी नुस्खे का इस्तेमाल करें। तो कफ सिरप से मौत पर केंद्र सरकार ने सलाह जारी की है। 2 साल से कम उम्र के बच्चों को कफ सिरप ना पिलाएं। छोटे बच्चों के लिए देसी नुस्खे का इस्तेमाल करें। 2 साल से अधिक उम्र के बच्चों के लिए डॉक्टरों से सलाह लें। दवा निर्माण कंपनी पर भी केंद्र सरकार सख्त नजर आई है। आपको बता दें कि यहां पर केंद्र सरकार की ओर से सख्ती अपनाई गई है। निर्माण के दौरान कानून उल्लंघन पर कड़ी कार्रवाई की जाएगी। कफ सिरप से अब तक 11 बच्चों की मौत हो चुकी है। पुलिस ने आरोपी डॉक्टर को गिरफ्तार किया है। दवा निर्माण कंपनी के खिलाफ एफआईआर दर्ज कर ली गई है। तो कफ सिरप को लेकर के ये बड़ी जानकारियां सामने आ रही है। 2 साल से अधिक उम्र के बच्चों के लिए डॉक्टर से सलाह लें, उसके बाद ही उन्हें कफ सिरप पिलाएं। दवा निर्माण कंपनी पर केंद्र सरकार की ओर से सख्त कार्रवाई की गई है। कफ सिरप से मौत पर केंद्र सरकार ने सलाह जारी की। और इसी खबर को लेकर के हमारे सहयोगी देवांश हमारे साथ मौजूद हैं। देवांश, इस खबर को लेकर के क्या कुछ अपडेट सामने आ रहे हैं? इसी के साथ कफ सिरप से तमाम मौतों का मामला सामने आया है, उसको लेकर के क्या कुछ जानकारियां सामने आ रही हैं? इसी के साथ डॉक्टर के खिलाफ तो एक्शन में सरकार नजर आ रही है, इन कंपनियों के खिलाफ क्या कुछ एक्शन लिए गए हैं? देवांश जी बिल्कुल, सबसे पहले आपको बता दूं कि कोल्ड ड्रिफ्ट कफ सिरप वो कफ सिरप है जिसकी वजह से पूरे भारत में कई बच्चों की जान चली गई है। जिस कफ सिरप को पीने की वजह से अकेले अगर मध्य प्रदेश की बात करी जाए तो मध्य प्रदेश में अभी तक इस कफ सिरप की वजह से 11 मौतें हो चुकी हैं। 11 मासूम बच्चे अपनी जान से हाथ गंवा चुके हैं सिर्फ इस कफ सिरप की वजह से। और अगर हम बात कर ली जाए कि वो डॉक्टर जिसका नाम प्रवीण सोनी था, जो इस कफ सिरप को बच्चों को दे रहा था, जो बच्चों को बार बार दवाई के पर्चे में यही कफ सिरप लिख के दे रहा था, उसको फिलहाल गिरफ्तार कर लिया गया। और श्रीसन फार्मास्यूटिकल्स वो कंपनी है जिसने इस कफ सिरप को बनाया था। फिलहाल इस कंपनी के सभी प्रोडक्ट्स पर बैन लगा दिया गया। सरकार ने कहीं ना कहीं काफी ज्यादा कड़ा रुख अपनाया, चूंकि बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण हो गया था ये कड़ा रुख अपनाना। 11 मासूम बच्चों की जान तो सिर्फ मध्य प्रदेश में चली गई, ऐसे और भी कई बच्चे हैं। ये आंकड़ा जो है वो कहीं ना कहीं अब बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है इस कफ सिरप को पीने की वजह से। और अभी फिलहाल केंद्र सरकार ने यहां पर एक गाइडलाइन जारी करी है कि 2 साल से जो छोटे बच्चे उनको कफ सिरप ना पिलाया जाए। इसी को लेकर के कल स्वास्थ्य मंत्रालय की एक बहुत महत्वपूर्ण बैठक भी हुई थी, जिसमें सभी केंद्र शासित राज्यों के जो स्वास्थ्य सचिव है, जो ड्रग कंट्रोलर ऑफिसर है, वो भी मौजूद थे। चूंकि कहीं ना कहीं ये भी आरोप लगाए जा रहे हैं कि ड्रग जो ये आपका कफ सिरप होता है वो कहीं ना कहीं एज अ ड्रग भी लोग यूज करने लगे, तो उसको कहीं ना कहीं कंट्रोल करने के लिए, उसका जो यूज है उसको कहीं ना कहीं कंट्रोल करने के लिए ये जो कड़े कदम वो सरकार उठाती हुई दिखाई दे रही है। जी देवांश, इस महत्वपूर्ण बैठक का आपने जिक्र किया है, ये महत्वपूर्ण बैठक रखी गई थी और यहाँ पर तमाम स्वास्थ्य अधिकारी मौजूद थे। इस बैठक के दौरान क्या कुछ फैसले सामने आए देवांश? बिल्कुल, देखिए सबसे पहले आपको बता दूं कि ये जो कफ सिरप है इसमें केमिकल पड़ता है ग्लाइकॉल, तो वो उसकी जो क्वांटिटी है वो 0.1% होनी चाहिए, लेकिन उसकी क्वांटिटी इस कफ सिरप में 48% से भी ज्यादा थी। तो आप इसी से अंदाजा लगा सकते हैं कि कितनी बड़ी चूक यहाँ पर हुई है, जिसकी वजह से 11 बच्चों की जान चली गई। और इसी के मद्देनजर कल स्वास्थ्य मंत्रालय की एक वर्चुअली बैठक भी करी गई थी, जिसमें केंद्र शासित राज्यों के सभी जो स्वास्थ्य सचिव है वो मौजूद थे। तो उनसे यहाँ पर कहीं ना कहीं एक रणनीति बनाई जा रही है, एक स्ट्रेटेजी
स्ट्रेटेजी बनाई जा रही है, चूंकि जो कफ सिरप है उसका दुरुपयोग ना किया जाए, उसका जो गलत इस्तेमाल है वो ना किया जा सके। तो जो ड्रग कंट्रोलर ऑफिसर हैं वो भी इस बैठक में मौजूद थे और अभी कोई ऐसा कड़ा कदम सामने निकल करके नहीं आया, लेकिन जिस तरीके से श्रीसन फार्मास्यूटिकल्स जिसने कफ सिरप बनाया था उसके सभी प्रोडक्ट्स को बैन कर दिया गया है। और प्रवीण सोनी जिसको छिंदवाड़ा से गिरफ्तार किया गया, वो डॉक्टर है जिसने ये कफ सिरप बच्चों को दिया था। तो फिलहाल ये कड़ा कदम जो है वो अभी सरकार ने उठाया और आगे देखने वाली बात होगी कि कितने और ऐसी कंपनियां निकल करके आती हैं जिनके ऊपर अभी जांच का दायरा बैठेगा। जी दिवांश, समान जानकारी के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो कफ सिरप के खिलाफ सरकार का यह एक्शन देखने को मिला है, इसी के साथ सरकार की ओर से तमाम तरीके की गाइडलाइंस भी सामने आई है। अब आपको